किसान इस सूखा में एक पेड़ पर रहता है। जंगल में बारिश होने वाली है। किसान मिट्टी के बहुत सारे बर्तनों को बनाता है और बर्तन बनकर तैयार हो जाते हैं। फिर किसान आसमान की ओर देखता है। तभी बहुत तेज बारिश होने लगती है और सारे बर्तन पानी से भर जाते हैं। फिर किसान पानी पीता है और बहुत सारे जानवर भी पानी पीकर अपनी प्यास बुझाते हैं। अब किसान सारे जंगल में पेड़ लगाता है और उन्हीं बर्तनों से पेड़ों पर पानी डालता है। सारा जंगल हरा भरा हो जाता है। लेकिन किसान रोने लगता है। फिर लाइक, सब्सक्राइब।